Achala Vismaya Loka, an amazing world of limitless fun. Brought to you by Achala Bharati Trust. Casabianca by Felicia Dorothea Hemans. The boy stood on the burning deck, whence all but him had fled. The flame that lit the battle's wreck shone round him over the dead. Yet beautiful and bright he stood, as born to rule the storm. A creature of heroic blood, a proud though childlike form. The flames rolled on. He would not go without his father's word. That father, faint in death below, his voice no longer heard. He called aloud, "Say, father, say, if yet my task is done." He knew not that the chieftain lay unconscious of his son. "Speak, father!" once again he cried. "If I may yet be gone, and..." But the booming shots replied, and fast the flames rolled on. Upon his brow he felt their breath, and in his waving hair, and looked from that lone post of death in still yet brave despair, and shouted but once more aloud, "My father, must I stay?" While over him fast, through sail and shroud, the wreathing fires made way. They wrapped the ship in splendor wild, they caught the flag on high, and streamed above the gallant child like banners in the sky. There came a burst of thunder sound. The boy, oh, where was he? Ask of the winds that far around with fragments strewed the sea. With mast and helm and pennon fair, that well had borne their part, but the noblest thing which perished there was that young faithful heart. Casabianca, Felicia Dorothea Hemans द्वारा अंग्रेजी में लिखित सबसे प्रसिद्ध कविताओं में से एक है। Casabianca एक दुखद कविता है जो सरल प्रतीत होता है, लेकिन इसका गहरा आंतरिक अर्थ है। यह कविता एक युवा लड़के के बारे में लिखी गई एक दुखद कहानी है। एक दिन जब समुद्र में लड़ाई चल रही थी, तब इस लड़के के पिताजी, जो एक जहाज के कप्तान थे, वे उस लड़के को अपने जगह से ना हिलने का और उनकी वापसी तक उसे वही रहने का आदेश दिया था। आइए अब हम इस कविता को एक एक छंद द्वारा सीखने की कोशिश करते हैं। The boy stood on the burning deck, whence all but him had fled. The flame that lit the battle's wreck
shone round him over the dead. स्थिति यह है कि इस लड़के को उसके पिता ने निर्देश दिया था कि यहीं पर रुको, जहाज में ही रहना है, लेकिन दुर्भाग्य से जहाज में आग लग गई है। तो जहाज के अंदर के लोगों ने क्या किया? कुछ भाग गए, अर्थात वे जहाज को छोड़कर भाग गए, और उनमें से कितने तो मर भी गए हैं, परंतु लड़का डटकर जहाज में खड़ा है। अपने पिता की आज्ञा का अवहेलना करने को वो तैयार नहीं था, और इसलिए वहीं खड़ा रहता है अपने पिता की निर्देश के लिए। Yet beautiful and bright he stood, as born to rule the storm. A creature of heroic blood, a proud though childlike form. कवि ने लड़के का वर्णन करते हुए उसके प्रति अपनी प्रशंसा प्रकट की है। एक युवा लड़का जो लगभग एक बच्चा ही था, अपने चारों ओर आग की लपेटों से अप्रभावित होकर निडर और अविचलित ढंग से खड़ा है। कवि कहता है कि ऐसा लग रहा था कि लड़का तूफानों पर राज करने के लिए पैदा हुआ है, क्योंकि एक खतरनाक स्थिति में होने के बावजूद वह डटकर हिम्मत और गर्व के साथ खड़ा था। जब जवाज के सभी लोग घटनास्थल से भाग गए, वह उसी स्थल पर डटा रहा। उससे कवि को लगता है कि शायद उसमें वीर रक्त बह रहा था और उस लड़के के पास हर चीज से लड़ने के लिए बहुत ताकत थी। The flames rolled on. He would not go without his father's word. That father, faint in death below, his voice no longer heard. आग की लपेटें बढ़ती गई, अर्थात आग लगातार विकराल रूप लेती है और हर तरफ से भयंकर होती गई, लेकिन लड़का बिना आगे या बिना पीछे बढ़े, अपनी जगह से बिना हिले अपने पिता के निर्देश का इंतजार करता रहा। लेकिन उसके पिताजी अब तक क्यों नहीं आए? वे कहाँ हैं? दुख की बात है, पिताजी जहाज के नीचे मृत पड़े हैं और पुत्र की आवाज को सुनने में असमर्थ है। He called aloud, "Say, father, say, if yet my task is done." He knew not that the chieftain lay unconscious of his son. उसने जोर से पुकारा, कहो पिताजी, कहो, क्या मेरा काम पूरा हो गया है? क्या मैं यहां से निकल सकता हूं? वह नहीं जानता था कि उसके पिताजी नीचे बेहोश होकर पड़े थे। उसको वे दिख रहे थे, पर उसकी आवाज उन तक नहीं पहुंच रही थी। पिता की दुर्दशा से बेखबर लड़का उन्हें पुकारता रहा। Speak, father, once again he cried, if I may yet be gone, and but the booming shots replied, and fast the flames rolled on. कहिए पिताजी, एक बार फिर वो जोर से चिल्लाया, क्या मैं यहां से दूर जाने के लिए निकल जाऊं? मैं यहां से दूसरी जगह जाऊं? उनसे पूछ रहा है कि क्या अब वो वहां से आगे बढ़ सकता है? और लेकिन तेजी से बढ़ते बंदूकें और गोलियां और तोपों ने उसे जवाब दिया। पिताजी की आवाज उसे सुनाई नहीं दे रही थी और उसकी आवाज पिताजी तक नहीं पहुंच रही थी, और तेजी से आग की लपेटें सारी जहाज में उठने लगी। वह अपनी जगह से हटने का निर्देश के लिए बेकरारी से इंतजार करता रहा, लेकिन उनकी ओर से कोई जवाब नहीं आया। उसे केवल एक ही उत्तर मिलता है, वह है तेज बढ़ती आग की आवाज। Upon his brow, he felt their breath, and in his waving hair, and looked from that lone post of death in still yet brave despair. आग भड़कती रहती है, लड़के को आग की गर्मी अपनी ऊपर
और उसके लहराते बालों में महसूस होती है। उसके माथे पर उसने अपनी सांस महसूस की, फिर भी लड़का नहीं हिलता। वह स्थिर कड़ा है, वह निराश में है, यानी बिना किसी उम्मीद के, लेकिन वह अभी भी बहादुर और बलवान है। And shouted, but once more aloud, "My father, must I stay?" While over him fast, through sail and shroud, the wreathing fires made way. लड़का फिर जोर से चिल्लाता है, अपने पिता से जाने की अनुमति मांगता है। मेरे पिताजी, क्या मुझे अभी भी यहाँ रहना चाहिए? लेकिन कोई जवाब नहीं मिलता। आग बढ़कती जाती है। वो जहाज को चारों ओर से लपेट लेती है। They wrapped the ship in splendor wild, they caught the flag on high, and streamed above the gallant child like banners in the sky. प्रचंड आग पूरी ताकत से जहाज को घेर लेती है और पूरा जहाज आग के झपेट में आ जाती है। वो जो लड़का खड़ा था उसके पीछे एक झंडा था ऊपर एक खंभे पर, वो आग पकड़ लेती है और वो जलने लगता है। और आग ऊपर उठ रही थी और ऐसा लग रहा था जैसा कि एक बैनर या आग से लपेटे झंडा आसमान में उड़ रहा है। There came a burst of thunder sound. The boy, oh, where was he? Ask of the winds that far around with fragments strewed the sea. गड़गड़ाहट में फटने की आवाज सुनाई देती है, लेकिन क्या हुआ? ओह, वो लड़का कहाँ है? वह उन टुकड़ों के नीचे गायब हो गया है जो समुद्र में बिखरे हुए थे, यानी पूरा जहाज उकड़ गया है और उस युवक को अपने साथ ले गई थी। With mast and helm and pennon fair, that well had borne their part, but the noblest thing which perished there was that young faithful heart. कवि जहाज के उन हिस्सों का वर्णन करता है जो समुद्र में गिर गए थे और कहता है कि सबसे अच्छी चीज जो वहां नष्ट हो गई थी वो लड़का था, एक युवा वफादार लड़का। कैसाबियांका इस प्रकार एक युवा लड़के की एक दुखद कहानी है जो अपने पिता के निर्देश का पालन करने के लिए दृढ़ संकल्पित है। हालात हाथ से बाहर जाने पर भी वह अकेला बहादुरी से खड़ा है। उसके साथ ही भाग जाते हैं लेकिन वह अपनी जगह से नहीं हिलता। हालांकि वह अपने पिताजी से उसे अनुमति देने के लिए कहता रहता है, जहाज छोड़ने की आज्ञा के लिए पुकारता रहता है, लेकिन वह इस बात से अनजान है कि पिता मौत से बेहोश हैं और इसलिए बेटे की पुकार उनके कानों तक नहीं पहुंचती। आखिरकार आग ने जहाज को अपनी चपेट में ले लिया और छोटे लड़के को अपने साथ नीचे गिरा लिया। यह दिल दहला देने वाली कहानी हमें युवा लड़के की दृढ़ता के बारे में बताती है। बाप के इशारों पर चलने के उदाहरण हमारे संस्कृति में भी बहुत सारी पाई जाती है, जैसे प्रभु श्रीराम की कथा से तो आप सब वाकिफ हैं, जिन्होंने अपने पिता के शब्दों का पालन करने के लिए अपना राज्य छोड़ दिया और 14 वर्ष तक वनवास में रहे। इसी तरह हमने श्रवण कुमार के बारे में भी सुना है जो अपने माता पिता को टोकरियों में लेकर उन्हें तीर्थ स्थानों की सैर करवाया। ऐसा कहा जाता है कि एक व्यक्ति का सच्ची योग्यता संकट के समय में ही प्रकाश में आती है। हम सबको कभी न कभी किसी कार्य को पूरा करने का आदेश दिया जाता है। जब चीजें हमारी सुविधा के अनुसार यानी हमारी परिस्थितियों के अनुसार होती है तो हम प्रयास करते हैं और उस कार्य को पूरे करने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन जब चीजें गलत होने लगती है तो हम जल्दी से हार मान लेते हैं। इस युवा लड़के ने अपने पिताजी की आज्ञा पर डटे रहने का मन बना लिया था और
उसकी पालन के लिए हर प्रकार की बाधाओं को बहादुरी से सामना किया। वह लड़का उस जहाज में चुपचाप खड़ा नहीं था, उसने अपनी तरफ से उस संकट से निकलने की कोशिश लगातार जारी रखा। आखिर तक वो अपने पिताजी की अनुमति की इंतजार करता रहा और निडर होकर परिस्थिति का सामना किया। यह बात हरेक की मन को छू लेती है और ये लड़का हम सब का दिल जीत लेता है।